हेलो फ्रेंड्स, इस चैनल के माँ का अनोखा क्लिनिक में आपका हार्दिक स्वागत है। आज इस वीडियो द्वारा मैं सर्दी खांसी जुकाम जो एक आम बीमारी है उसके कुछ ऐसे घरेलू उपचार बताना चाहती हूँ जिनसे आप मात्र 3 दिन में ही खांसी जुकाम से पूरी तरह छुटकारा पा सकते हैं। आजकल बच्चों से लेकर बड़े तक इस बीमारी से अक्सर परेशान रहते हैं। फास्ट रिलीफ के लिए लोग विक्स एक्शन 500, कफ सिरप और एंटीबायोटिक्स वगैरह ले लेते हैं। ये मेडिसिन तुरंत रिलीफ तो जरूर देती हैं, लेकिन जुकाम खांसी से बनने वाले कफ को सुखा देती हैं, जो आगे चलकर किसी न किसी बीमारी के रूप में उभरता है। इसीलिए जुकाम खांसी में जो कफ बनता है उसका बाहर निकलना बहुत जरूरी है। और आयुर्वेद, होम्योपैथी और नेचुरोपैथी में ये क्षमता है कि कफ को सुखाने की जगह मल के रास्ते शरीर से बाहर निकाल देती है। इसीलिए कुछ ऐसे घरेलू उपचार मैं बता रही हूँ जो बच्चों एवं बड़ों दोनों के लिए रामबाण साबित होंगे। तो दोस्तों, पहले उपचार के लिए हमें गिलोय बेल की 6 से 7 इंच लंबी हरी डंडी लेनी है। गिलोय बेल को अमर बेल भी कहा जाता है और ये जगह जगह आसानी से मिल जाती है। इस डंडी को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। उसी के साथ 7 काली मिर्च और 7 तुलसी के पत्ते भी लेंगे। इन सभी को 2 कप पानी में उबाल लेंगे। लगभग 1 कप पानी रह जाने पर इसे छान लेंगे। बस इसकी 3 खुराक बना लें। सुबह, दोपहर, शाम गुनगुना करके लें। 1 साल से अधिक उम्र के बच्चों को भी 1-1 चम्मच शहद से दी जा सकती है। 6 माह से अधिक उम्र के शिशुओं को भी 2-2 ड्रॉप्स शहद या पानी के साथ दे सकते हैं। आप देखेंगे कि 3 खुराक में ही काफी लाभ होगा और 3 दिन बाद तो इसकी जरूरत ही नहीं होगी। सर्दी खांसी जुकाम की ये अचूक रामबाण दवा है जो जुकाम के साथ होने वाले सिरदर्द व बुखार को भी जड़ से समाप्त कर देती है। लेकिन ये ध्यान रखना जरूरी है कि गिलोय बेल की सही पहचान होनी चाहिए। मिल जाने पर इसे अपने घर के गमले में आसानी से लगाया जा सकता है। केवल इसकी डंडी को ही मिट्टी में दबा देने से निकल आती है। मैं तो कहती हूँ कि गिलोय की बेल तुलसी के पौधे की तरह घर में जरूर होनी चाहिए। गिलोय के ना मिलने पर विकल्प के रूप में आप पतंजलि की गिलोय घनवटी की 1-1 टैबलेट सुबह, दोपहर, शाम पानी के साथ ले सकते हैं। 1 साल से बड़े बच्चों को भी टैबलेट पीसकर उसकी 1-1 चुटकी सुबह, दोपहर, शाम शहद से दे सकते हैं। मात्र 3 दिन लेने से ही आप स्वस्थ हो जाएंगे। इसके अलावा एक और घरेलू उपचार है जिसमें हम पहले फिटकरी का फूला बनाएंगे। फिटकरी का फूला बनाने के लिए अच्छी साफ फिटकरी को महीन कूट लेंगे। फिर इसे लोहे के तवे पर रखकर आग पर चढ़ा देंगे। जब फिटकरी पानी होकर नीचे से सूखने लगे तो इसे पैनी कलछी या चाकू से पलट देंगे और फिर सूखने पर उतार लेंगे। बस इस फिटकरी को महीन पीस लेंगे। अब जितनी फिटकरी है उसकी 4 गुनी पिसी चीनी मिलाकर एक कांच की शीशी में रख लेंगे। बस इसे 1/4 चम्मच सुबह शाम आधा कप गर्म पानी से लें। बच्चों के लिए 1 चुटकी ही पर्याप्त है। इस उपचार से भी मात्र 3 दिन में मैंने खांसी जुकाम को ठीक किया है। तो दोस्तों, ये सभी उपचार मैंने स्वयं आजमाए हैं और कितने ही लोगों को इनका लाभ दिलाया है। किन उपचारों के साथ
कुछ सावधानियां व सहायक उपचार भी जरूरी है। पहली सावधानी, ठंडी चीजें जैसे चावल, दही, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक एवं फल आदि बिल्कुल न खाएं। हाँ, फलों में चीकू और सेब दिन के समय ले सकते हैं। अच्छा हो अगर गर्म सूप का सेवन किया जाए। दूसरी सावधानी, पानी को उबालकर हल्का गर्म करके पिएं। तीसरी, नहाने की जगह शरीर को स्पंज कर लें। चौथा, 5 मिनट अनुलोम विलोम जरूर करें। छठी, सोते समय हल्दी वाला दूध भी लें। बस इन सभी सावधानियों के साथ अगर हम इनमें से कोई भी उपचार करेंगे तो निश्चित ही सर्दी, खांसी, जुकाम से जड़ से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, आप मेरे इस वीडियो से यदि लाभान्वित होते हैं तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत धन्यवाद।